दोस्तों, कुछ पाकिस्तानी हमारे घर के पास एक बहुत बड़े रावण को छोड़ के चले गए हैं और वो सभी को खा ले रहा। अगर आज उसे नहीं भगाया तो मुझे भी खा लेगा। सबसे पहले इस मूस को तोड़कर देखता हूँ। अरे दोस्तों, इसे तोड़ने पर रावण नहीं है। अब इस उड़ने वाले जीव को तोड़कर देखता हूँ। इस उड़ने वाले जीव को तोड़ने पर रावण निकलता है कि नहीं? अरे दोस्तों, इसमें भी कुछ नहीं निकला। चलो कोई ना, अब ये पहाड़ को तोड़कर देखता हूँ। इस पहाड़ को तोड़ने पर रावण निकलता है या नहीं? अरे दोस्तों, इसमें तो रावण निकल गया। अब रावण के बच्चे, तू अपने पाकिस्तान चल निकल ले।